एंड मैं बस्ती पहुंच चुका हूँ। सो बस्ती से गोरखपुर इज लाइक मॉर्निंग। होप यू गाइस कैन सी मी। तो पहुंच चुके हैं गोरखपुर एंड आप लोग हो अभी गोरखपुर कुशीनगर बाईपास। चलो बाय, गुड नाइट। जाओ जाओ। हेलो एवरीवन, तो कैसे हो आप लोग? दिस इज, घड़ी दिखाते हो, घड़ी देखते हैं। दिस इज 3 o'clock एंड हम निकल पड़े हैं एक खूबसूरत सी और छोटी सी राइड पे। जय बाबा विश्वकर्मा नाथ, हर हर महादेव। हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं अजीत आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल थंपिंग हार्ट के एक नए एपिसोड में। दोस्तों, आई एम गोइंग होम। 325 किलोमीटर की दूरी है। मैं तय करूँगा करीब 8 साढ़े 8, सॉरी नॉट 8 साढ़े 8 बट 6 आवर्स मैक्स। 6 आवर्स मैक्स। एक मिनट गाइस, ये थोड़ा सा कंजेशन है। रात में हमारे ट्रक भाई साहब लोग बहुत ज़्यादा हम लोगों के साथ चलेंगे, तो बी केयरफुल। दोस्तों, राइड में कभी भी रात में आप राइड करो, मेक श्योर नेवर टेक अ ओवरटेक ऑफ अ ट्रक व्हेन यू डू नॉट हैव एनफ स्पेस। और जब भी ऐसे कंस्ट्रक्शन साइट के आसपास से निकलो, मेक श्योर कि आप एकदम बीच से निकल रहे हो, एकदम सेंटर ऑफ योर रोड, न साइड न लेफ्ट और राइट। क्योंकि अगर इधर उधर चलते हो तो कंस्ट्रक्शन साइट्स पे कोई कील फेंका रहता है, कोई नट बोल्ट ऐसा फेंका रहता है और आपका टायर पंचर होने की संभावना रहती है, स्पेशली जब आपके पास ट्यूब वाले टायर्स हो लाइक मी। सो आई एम होपिंग कि भैया रॉयल एनफील्ड जल्दी से ये इंटरसेप्टर के लिए ट्यूबलेस टायर, अभी सुनने में तो आया लॉन्च हो गई है, बट अवेलेबल करा दो ताकि हम लोग स्विच कर सकें। हाँ, तो आई वॉज टॉकिंग अबाउट दिस जर्नी। 325 किलोमीटर 6 साढ़े 6 घंटे में तय किया जाएगा और बहुत ही नॉर्मल स्पीड रहेगी, लाइक मॉडरेट स्पीड ऑफ 80-90, नॉट मोर देन दैट। हम यूज़ करेंगे फैज़ाबाद हाईवे, डायरेक्ट चिन्हट से सीधा फैज़ाबाद हाईवे लेंगे हम लोग। अयोध्या नगरी होते हुए श्री राम भगवान के दर्शन करते हुए हम लोग सीधा निकलेंगे गोरखपुर का बाईपास लेते हुए, गोरखपुर को बाईपास करते हुए हम लोग सीधा पहुंचेंगे कुशीनगर, और कुशीनगर रहेगा हमारा डेस्टिनेशन।
सो दैट्स इट दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो के साथ, जर्नी में बहुत मज़ा आने वाला है। एंड आप लोगों से मैं अनुरोध करता हूँ कि प्लीज़ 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 सब्सक्राइब दिस चैनल दोस्तों। जब तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे तब तक आप और ऐसे वीडियो कैसे बनाएगा, हमको पता कैसे चलेगा कि आप लोगों को अच्छा लग रहा है कि ना लग रहा है। हेलो फ्रेंड्स, हेलो फ्रॉम बस्ती। ऑलमोस्ट half of the way is completed. This is the beauty of the morning. This is the reason I came this time, so that I can capture this footage. Right now I am crossing Basti and look at this beautiful sunrise. Sorry मैं कैमरा हाथ से लेकर रिकॉर्ड कर रहा हूँ बिकॉज माउंट की वजह से हेलमेट में बहुत सारा शोर आ रहा था, तो मुझे माउंट खोलना पड़ा। तो अयोध्या इज क्रॉस्ड, 3 बजे मैं निकला था। राइट नाउ इज 6 AM एंड मैं बस्ती पहुंच चुका हूँ। तो बस्ती से गोरखपुर इज़ लाइक 60-70 किलोमीटर्स और वहाँ से 50 मोर मेरा घर, मेरा गाँव। So look at this morning guys. Hope you guys can see me. This is how I am recording this video. Wow, I'm loving it. Super. Stay tuned guys. Need to ride more. थोड़ा सा और एक्सेलरेट करता हूँ and सूरज तेज होने से पहले I will reach home. Thank you so much for watching this video guys. Please subscribe अभी तक नहीं किया है तो। अगर मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है, subscribe my channel and I wish you a very good morning from Gorakhpur. Stay tuned. Hello friends, welcome back. हम लोग पहुंच चुके हैं गोरखपुर एंड आप लोग हो अभी गोरखपुर कुशीनगर बाईपास। ये करीब 16-17 किलोमीटर का बाईपास है जो सीधा हमें ले जाएगा सोहरौना ऐसे कुछ नाम है, वहाँ जाके ऐड कर देगा, देन वहाँ से कुशीनगर। इट वॉज सो लवली राइड, completed Gorakhpur completed in just right now it's 8 o'clock, no 7 o'clock, 7 o'clock something, yes this is 7 o'clock, 7:20. I have started this journey by 3:10. So reached Gorakhpur in 4 hours from Lucknow, and now let's see how much time it's going to take for Kushinagar. Let me show you this beautiful bypass. You see this? This is a lovely bypass. बहुत सारा आप लोगों को हवा जा रही होगी, I know. इतनी हवा जा रही होगी कि पूछो। फोन से शूट करना इज वेरी डिफिकल्ट। इट्स टाइम टू गेट सम इक्विपमेंट्स लाइक बताऊंगा स्लोली एंड ग्रेजुअली थिंग्स विल गेट डन। अभी जैसा चल रहा है चलने देते हैं, बहुत मस्त चल रहा है। So let me reach Kushinagar and then I'll update you guys. Thank you so much. Stay tuned. So friends, finally this is 8:25 and we have reached Kushinagar. 5 hours 25 minutes and I have reached Kushinagar. This is my district. Kushinagar मेरी जान, सब कुछ। अभी right now I'm shooting with phone. I do not have any stand or mount or anything. जो हो रहा है अभी बहुत सारा आपको विंड नॉइस आ रहा होगा, बहुत सारा विंड ब्लास्ट आ रहा होगा। प्लीज़ डोंट माइंड इट, आई एम सो सॉरी।
I'm making this video on request, so please accept this. Weather is so nice, beautiful mausom. I was not. वेस्ट बंगाल, गुवाहाटी, असम, इन सबको जोड़ना है, बिहार ऑल्सो. This is the stadium, and just in front of the stadium we have a bridge. ये Kushinagar College. Finally I reached. यहाँ से मुझे इस हाईवे को छोड़ना पड़ेगा, then I'll take left. Stay tuned guys, I will show you my village. Thank you so much. Look at the greenery of my village. Still this is not my village. अभी ये bypass है. This is airport का bypass जो कि कुशीनगर से मेरे गांव के रास्ते निकल जाता है. Look at the greenery. धान की फसल एकदम my favorite view. रोड के आगे पीछे एकदम हरियाली हरियाली है. ये है मेरा ससुराल. हाँ, तो ये है मेरा ससुराल. अभी देखो पानी से बिल्कुल डूब रखा है. मतलब इतनी खूबसूरत प्यारी जगह जो लगती है सर्दियों में. बारिश की वजह से सब अस्त व्यस्त. बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी इधर और सब डूब गया. So that's it guys. आज के लिए बस इतना ही. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा. अगर नहीं तो थैंक यू सो मच और आपके प्यार के लिए. मिलते हैं अगले वीडियो में. प्लीज़ डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, whatever you want to do, and enjoy your weekend and always love your mother. Take care of yourself. Have a nice day.